दोस्तों नमस्ते प्रणाम। आप सभी लोग कैसे हैं? उम्मीद कर रही हूँ आप लोग स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे, अच्छे से होंगे और मेरी तरह आप लोग भी अपने अपने काम में व्यस्त होंगे। दोस्तों देखिए, शाम का समय है और मौसम बहुत ही अच्छा है, बारिश का मौसम बना हुआ है और आप लोग के सामने मैं एक नाच गीत अवधि सुनाने जा रही हूँ। अच्छा लगे तो लाइक, सब्सक्राइब और कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताना दोस्तों। और गीत अच्छी लगे तो उत्तम उत्कर्ष हमारे चैनल को आगे से आगे बढ़ाना। मेरठ को चलेंगे यार दोनों जने, मेरठ को चलेंगे यार दोनों जने। तुम्हें आंधी मैं पानी हो रे, तुम्हें आंधी मैं पानी हो रे। एक ही में मिलेंगे यार दोनों जने, एक ही में मिलेंगे यार दोनों जने। मेरठ को चलेंगे यार दोनों जने, मेरठ को चलेंगे यार दोनों जने। तुम्हें पेड़ा मैं बर्फी हूँ रे, तुम्हें पेड़ा मैं बर्फी हूँ रे। दोनवा में बिकेंगे यार दोनों जने, दोनवा में बिकेंगे यार दोनों जने। मेरठ को चलेंगे यार दोनों जने, मेरठ को चलेंगे यार दोनों जने। तुम्हें लोटा मैं डोरी हूँ रे, तुम्हें लोटा मैं डोरी हूँ रे। कुआना में डूबेंगे यार दोनों जने, कुआना में डूबेंगे यार दोनों जने। मेरठ को चलेंगे यार दोनों जने, मेरठ को चलेंगे यार दोनों जने। तुम्हें तकिया मैं बिस्तर हूँ रे, तुम्हें तकिया मैं बिस्तर हूँ रे। एक ही में सूतेंगे यार दोनों जने, एक ही में सूतेंगे यार दोनों जने। मेरठ को चलेंगे यार दोनों जने, मेरठ को चलेंगे यार दोनों जने। आप सभी दर्शक भाइयों बहनों के हमारी नाच गीत अच्छी लगे तो आप हमारे चैनल को ढेर सारा प्यार, सपोर्ट और आगे से आगे बढ़ाना दोस्तों। सभी भाइयों बहनों से नमस्ते प्रणाम।